दवाई से नहीं, रसोई घर के नुस्खों से करें सर्दी जुकाम का इलाज। आजकल मौसम बदल रहा है। मौसम बदलने के साथ साथ लोगों को सर्दी खांसी जैसी समस्याएं आम हैं। लोग छोटी छोटी बीमारियों से बचने के लिए महंगी दवाइयां लेते हैं, लेकिन इससे कोई खास फायदा भी नहीं होता। इतना ही नहीं, इन दवाई के कई तरह के रिएक्शन भी होते हैं। गर्म पानी या फिर गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी जुकाम में तेजी से फायदा होता है। यह नुस्खा न सिर्फ बच्चों बल्कि बड़ों के लिए भी कारगर साबित होता है। अदरक के यूं तो कई फायदे हैं, लेकिन अदरक की चाय सर्दी जुकाम में काफी राहत प्रदान करती है। तुलसी और अदरक को सर्दी जुकाम के लिए रामबाण माना जाता है। इसके सेवन से इसमें तुरंत राहत मिलती है। 1 कप गर्म पानी में तुलसी की 5-7 पत्तियां ले, उसमें अदरक के एक टुकड़े को भी डाल दे। उसे कुछ देर तक उबलने दे और उसका काढ़ा बना ले। जब पानी बिल्कुल आधा रह जाए तो इसे आप धीरे धीरे पी ले। यह नुस्खा सर्दी जुकाम में राहत दिलाने के लिए असरदार होता है। आधे चम्मच काली मिर्च पाउडर में 1 चम्मच मिश्री को मिलाकर 1 कप गर्म दूध के साथ दिन में 3 बार पिएं। सर्दी में यह काफी फायदेमंद होता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हाशमी वर्ल्ड चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।